नेक क्रैक करने से ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है। मैं एक न्यूरोसर्जन हूँ, लेट मी एक्सप्लेन हाउ। कभी कभी एक नॉर्मल नेक ट्विस्ट से जॉइंट्स मूव होते हैं और साइनोवियल फ्लूइड के अंदर के एयर बबल्स बर्स्ट होते हैं। इससे एक पॉपिंग साउंड आता है। इन मोस्ट ऑफ द केसेस ये हार्मफुल नहीं होता है, लेकिन अगर नेक को बहुत जोर से या फोर्स से ट्विस्ट किया जाए तो वर्टिब्रल आर्टरी जो ब्रेन को ब्लड सप्लाई करती है उसकी इनर लाइनिंग टेयर हो सकती है। इसे वर्टिब्रल आर्टरी डिसेक्शन कहते हैं और टीयर की जगह पे ब्लड क्लॉट बनता है। और अगर ये ब्लड क्लॉट बड़ा हो और ब्रेन के ब्लड फ्लो को लिमिट करे तो मेजर ब्रेन स्ट्रोक भी आ सकता है। ये कंडीशन है तो बहुत रेयर, लेकिन यंग और फिट इंडिविजुअल में भी हो सकती है। नॉर्मल नेक स्ट्रेच करने से या कभी कभार कायरोप्रैक्टिक नेक मैनिपुलेशन से भी स्ट्रोक हो सकता है। ऐसे में सडन हेडेक, डिजीनेस या ब्लर विजन को इग्नोर नहीं करना चाहिए।